एक समय की बात है। एक जगह थी जिसे स्निफलैंड कहते थे। वहाँ ब्लूपर्स नाम का एक बड़ा ड्रैगन रहता था। वह विशालकाय, पपड़ीदार था और उसके दिल से बड़ा उसकी समस्या थी। जोर से हर दिन जब भी ब्लूपर्स छींकता तो अराजकता फैल जाती। उसका आह छू घरों को इधर उधर उड़ा देता, बकरियों को आसमान में भेज देता। और एक बार उसने गलती से रानी की शाही बिल्ली को बेकरी में छींक दिया। ग्रामीण डर गए थे, उसकी आग उगलने के कारण नहीं, बल्कि उसकी नाक के कारण। माउंटेन के पास एक छोटे से घर में जो एक चतुर छोटा लड़का टीमी रहता था, वह ब्लूपर्स से नहीं डरता था। वह सिर्फ इस बात से नाराज था कि जब वह रेत का महल बनाता तो छींक उसे उड़ा देती थी। एक दिन टीमी ने अपने बैग में औजार, मार्शमैलो और एक बड़ा विचार भरा। वह ब्लूपर्स के पास गया और बोला, अरे बड़े भाई, कभी टिश्यू की कोशिश की है? ब्लूपर्स